हेलो फ्रेंड्स, मैं अंजलि आपका कौशिक जी रेमेडीज़ में स्वागत करती हूँ। आज हम बनाने वाले हैं इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा, जिसे आप खांसी जुकाम में भी ले सकते हैं। और जैसे कि अभी सिचुएशन है, अभी कोरोना इतना ज़्यादा स्पीड में है, सब लोग बहुत परेशान हैं कोरोना से। तो इस पीरियड में आपको इम्यूनिटी बढ़ाने की बहुत ही आवश्यकता है। तो आज हम बना रहे हैं वो काढ़ा। इसके लिए हमने लिया अदरक, 7-8 काली मिर्च, लौंग और दालचीनी जो खड़े मसालों में मिलती है, गरम मसालों में, वो मैंने ली है। और मैंने लिए है तुलसा के 7-8 पत्ते। तो दालचीनी को हमने बारीक पाउडर बना लिया है। पाउडर बनाने के बाद उसे हम इस तरह से रख लेंगे। काली मिर्ची को ले लेंगे, उसे हमने ग्राइंड कर लेना है। तो जो सूखे मसाले हैं उन्हें हम ग्राइंड कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें गिलोय की जड़ भी डाल सकते हैं, गिलोय का तना भी डाल सकते हैं। और अगर आपके पास अदरक की जगह सौंठ है तो सौंठ भी यूज़ में ले सकते हैं। मैं इसमें फ्रेश अदरक यूज़ में लूँगी। जैसा कि हम चाय में उबालते हैं अदरक, वैसे हम यहाँ पे बना रहे हैं। सूखे मसालों को मैंने ग्राइंड कर लिया है। और जो अदरक है उसका इतना सा पीस हम रोज़ काढ़ा बनाने में यूज़ में लेंगे। और तुलसा के पत्ते लेंगे। तुलसा के पत्ते आप वैसे भी खाएं तो भी बहुत अच्छे रहते हैं। और अगर आप काढ़ा बना रहे हैं, चाय बना रहे हैं, तो उसमें भी तुलसा के पत्ते बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। हमने एक पैन में 1 गिलास पानी उबालने के रख दिया है। उसमें हम ये सारे मसाले डाल देंगे। आप 1 चम्मच का नाप ले लें। तुलसा पत्ता, काली मिर्च और अदरक का पाउडर इसमें डाल दें। जब ये पानी उबल के आधा रह जाए तब समझिएगा आपका काढ़ा बन गया, तैयार हो गया है। और ये हमने अदरक को थोड़ा ग्रेट करके इसमें डाल दिया है। साथ ही हम डाल देंगे काली मिर्च और दालचीनी का पाउडर। जो हमने ग्राइंड करा था पाउडर काली मिर्च और लौंग का, वो मैंने डाल दिया है। चौथाई चम्मच हम डाल देंगे यहाँ पे दालचीनी पाउडर। इन सबको उबाल लेंगे जब तक कि ये पानी उबल के आधा नहीं रह जाए, तब तक हम इसे उबालेंगे।
ये देखिए उबाल आने लग गया है, अच्छा उबाल आने लग गया है। इसे उबाल देंगे और चाहें तो आप इसमें तेज पत्ता भी डाल सकते हैं। जब पानी आधा रह जाए तब हम इसमें डाल देंगे गुड़, 1 चम्मच गुड़ डाल देंगे। आप शुगर भी मिला सकते हैं पर गुड़ के अपने अलग फ़ायदे होते हैं, तो मैं प्रेफर करूँगी कि आप इसमें गुड़ मिलाएं और इसे एक उबाल और ले लें। उसके बाद छान के सबको सर्व करें। रोज़ खाली पेट ये काढ़ा बना के पिए, आपको बहुत ही फ़ायदा होगा और साथ ही आपकी इम्यूनिटी भी बहुत बढ़ जाएगी। बच्चों को इस समय में हम बाहर की दवाइयाँ दे नहीं सकते, डॉक्टर को दिखा नहीं सकते क्योंकि हर जगह डर है कोरोना का। तो इसलिए अगर आप ये बनाएंगे काढ़ा और बच्चों को रोज़ देंगे 2-3 चम्मच, तो उनको बहुत फ़ायदा होगा। बच्चे बड़े, छोटे बड़े सबको आप ये दें काढ़ा सुबह बना के। साथ ही ये जो लास्ट का कस बचता है इसे फेंके नहीं, चाय में यूज़ में ले लें। चाय में भी ये बहुत ही टेस्टी लगता है। इस तरह से आप भी ये काढ़ा बनाइए और अपने घर में सबको दीजिए। आप निकाल के इस मसाले को रख भी सकते हैं और जब भी चाय बनाएं तो इस मसाले को यूज़ में ले लें, क्योंकि इसमें बहुत सारा कस बाकी रह जाता है मसालों का, तो आप इसे बाद में यूज़ में ले सकते हैं। ये हमारा काढ़ा तैयार हो गया। तुलसा का पत्ता इसमें ऊपर से डाल दीजिए और इसे सर्व कीजिए। और आप इस काढ़े के साथ में ही पतंजलि की गिलोय घनवटी जो मेडिसिन आती है वो भी लेंगे खाली पेट, तो आपको बहुत ही इम्यूनिटी में फ़ायदा होगा। आप भी इस तरह से काढ़ा बनाइए और अपने व्यूज़ और कमेंट्स मेरे साथ शेयर कीजिए। थैंक यू।